رب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. बहुत शुक्रिया मौलाना मोहम्मद साद जिलानी साहब तिलावत कुरान के लिए. प्रोग्राम को आगे बढ़ाता हूँ मैं. अब दावत दूंगा जनाब शाहनवाज वासी साहब को. डॉक्टर शाहनवाज वासी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट ऑफ लॉ केरला इंस्टीट्यूट में आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं. मैं आपको दावत दूंगा कि हमारे जितने भी मेहमान आज इस प्रोग्राम में जुड़े हैं, जितने भी पार्टिसिपेंट हैं, आप सबका इस्तकबाल करें. शाहनवाज वारसी साहब आपका माइक म्यूट है, बराए मेहरबानी माइक ऑन कर लें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. शुक्रिया मोहम्मद आजम साहब. نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. تمام ہی مہمانوں کا آج استقبال ہے اس ہسٹوریکل پروگرام میں آشوب سے کہ یہ ہماری اکیڈمی کا ٹیلنٹ ہنٹ کا ویلیکٹری پروگرام ہے لیکن ایک معنی میں یہ ایک تاریخی پروگرام ہے کہ ہم لوگوں نے ایک اکیڈمی کی شکل ابھی وجود میں آ چکی ہے دو مہینے کے اندر اور الحمدللہ ایک کامیاب پروگرام بچوں کا صلاحیت پہ مبنی جو ہم نے کرایا منعقد اس میں ایک بڑی پارٹیسپیشن کے ساتھ میں اس وقت آج ہم ویلیکٹری پروگرام میں ہم لوگ تشریف فرما ہیں. میں اس میں لوگوں کا اپنے مہمانوں کا استقبال کرتا ہوں خاص طور پہ جو آج ہمارے عزیز محترم مہمان جڑے ہیں بڑے لوگ جو ہمارے اوپر کرم فرما ہیں اور ان کی محبتیں ان کی سرپرستی ہمارے اوپر پہلے دن سے ہے. میں ان سبھی لوگوں کا جو کہ آپ نے انویٹیشن لسٹ میں بھی نام دیکھے ہوں گے یہ سب ہمارے بڑے ہیں اور سرپرست ہیں جناب محمد نسیم احمد صاحب جو کہ او این جی سی میں آپ کاؤنسل رہ چکے ہیں اور مینیجر رہ چکے ہیں ان کی لیگل ڈویژن کے او این جی سی میں دلی میں ہیں اور مدد فاؤنڈیشن کے ذریعے اس تنظیم کی پوری مدد بھی فرما رہے ہیں اور سرپرستی بھی فرما رہے ہیں. ہر طریقے کی پالیسی پروگرام میں آپ کی سرپرستی ہمارے ساتھ ہے. میں آپ کا استقبال کرتا ہوں جناب نسیم صاحب. اس کے ساتھ ہی میں استقبال کرتا ہوں جناب ملک مر سلطان صاحب کا جو کہ جج صاحب ہیں اتراکھنڈ میں اور آج پہلی بار ہمارے درمیان جڑے ہیں ملک مزار سلطان صاحب کا اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی آپ ہمارے ساتھ میں پروگرام میں اسی طریقے سے جڑتے رہیں گے. یہ سبھی لوگ کچھ دیر میں انشاءاللہ اپنے اپنے کلمات سے ہم لوگوں کو نوازیں گے اپنے جو اہم امپورٹنٹ ورڈس ہیں ان کے ایکسپیرئنسز ہیں وہ شیئر کریں گے. میں استقبال کرتا ہوں جناب محمد اسد صاحب کا جو کہ فارمر ایکس ایس ڈی ایم ہیں اور پی سی ایس آفیسر ہیں ہمارے سینئر ہیں کرم ورما ہیں. میں استقبال کرتا ہوں محمد صاحب کا جو کہ پی سی ایس آفیسر ہیں اور منریگا میں اسٹیٹ نوڈل آفیسر ہیں اور اسٹیٹ پروجیکٹ کوآرڈینیشن آفیسر ہیں جناب محمد اسلم صاحب. میں استقبال کرتا ہوں محمد اسد ملک صاحب جو جامعہ ملیہ میں لاء ڈپارٹمنٹ میں پروفیسر ہیں اور ہمارے تنظیم کے اکیڈمی کے کرم ورما ہیں اور ان کی محبتیں کنٹینیو رہی ہیں. ذیشان صاحب کا محمد ذیشان صاحب اگر جڑ گئے ہوں میں استقبال کرتا ہوں جو پی سی ایس آفیسر ہیں اور یہ لوگ ہمارے ساتھ میں آج مہمان کے طور پہ ہیں اور ہماری کمیٹی کے ہی لوگ ہیں. محمد عمران صاحب ہیں, ڈاکٹر ریحان اسد صاحب ہیں, ہاں اور محمد یوسف ملک ہیں ریسرچ کمیٹی کے. میں ان کا استقبال کرتا ہوں. اس کے ساتھ ہی جوانوں کا استقبال کرنا اور پیرنٹس کا اور گارجینس کا خاص طور پہ ان اسٹوڈنٹس کا جن کے بغیر یہ پروگرام جو ہے
मुनक्किद नहीं हो पाता उन पार्टिसिपेशन का, जो कि स्पीच में हमने टैलेंट हंट में मुनक्किद कराया, जो कि एसे में इन्होंने पार्टिसिपेशन किया, नात में और क्विज कंपटीशन में, उन नौजवानों के नाम अगर मैं लिए बगैर अपनी बात ख़त्म कर दूं तो इंसाफ़ी नहीं होगी। मौलाना साद जिलानी साहब, हसन रजा साहब, मुफ्ती मोहम्मद शारो साहब और शाज़े मिसबाही साहब, ये नात के जजेस थे, अलग अलग पैनल थे जजेस के। इन लोगों ने बड़ी मेहनत करके अपने अपने प्रोग्राम को मुनक्किद कराया। काविश मलिक और डॉक्टर इमरान जो थे क्विज़ के अपने इंचार्ज थे, और इन लोगों ने बहुत कोशिशें काविशें की, ऑनलाइन क्विज़ कराया, जिसकी झलकियाँ आप झलकियों के तौर पर आप देखेंगे इंशाल्लाह। मोहम्मद दानिश वारसी जो टेक्निकल संभाल रहे हैं और प्रोग्राम लाइव जा रहे हैं, और यूनुस मलिक हैं, शादाब अहमद बंटी हैं, इसके अलावा अहमद सलमान साहब हैं, डॉक्टर रेहान असद साहब और असद मलिक साहब भी जज और जज रहे हैं इसमें एक इवेंट के, और ये जो है अहमद सलमान ने इसको बाखूबी निभाया, मोहम्मद आजम ने भी अपनी इसमें कोशिशें शामिल की हैं। ये चंद नाम हैं जिनको हौसला अफजाई के लिए मैं लेना चाह रहा था, और हमारे मेहमान हैं। तो अजीज़ों, सिर्फ एक मिनट में इस बात को, जो कि एकेडमी किस लिए वजूद में आई, इस बात को कंक्लूड करते हुए मैं अपनी बात ख़त्म करूँगा कि अर्राई एकेडमी फॉर रिसर्च एंड स्टडीज़ इस मकसद के साथ वजूद में आई कि आपको आइडेंटिटी इस ज़माने में दी जाए, आपकी आइडेंटिटी फॉर्मेशन हो, आपका एम्पावरमेंट हो, आपके दरमियान जो पढ़े लिखे बासलाहियत और एम्पावर्ड लोग हैं उनके ज़रिए उन लोगों तक इल्म पहुँचे, वो हर तरीके का इल्म हो, वो हर तरीके का एम्पावरमेंट हो जो कि आपको ज़रूरत हो, विलेज से लेकर सिटी तक आप लोगों का डेटा बेस भी तैयार हो, और आप लोगों की पहचान के साथ में आप लोग एक दूसरे का कंधे से कंधा मिलाकर और एक दूसरे का हाथ लेकर यूनिवर्सिटियों में एडमिशन कराएं और नौकरियों में एक दूसरे के की मदद फरमाएं। ये मकसद छोटे मकसद नहीं है, ये मकसद काफ़ी बड़े और अहम मकसद हैं। अगर हम इन मकसदों पर एक दूसरे का को भाई और बहन समझकर मदद करते हुए आगे बढ़े तो इंशाल्लाह हम मजबूत होंगे। कमेटी और एकेडमी इस मकसद के लिए आपके दरमियान है, तो ये आपका ओपन प्लेटफार्म है, ये इस प्लेटफार्म को आप अपना समझिए और इसमें पूरे दिल से खुशी से शिरकत कीजिए। इसके अंदर जो भी आपको मशवरे और आपको सजेशन देने हों वो आप दे सकते हैं, वो इसके लिए हमेशा ये इसके दरवाजे ओपन हैं। व्हाट्सएप ग्रुप में हम ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि डिस्कशन सिर्फ वही हो जो कमेटी के अग्रास और मकासद के ऊपर हो, एम्स एंड ऑब्जेक्टिव पे हो। तो आपके जो भी अहबाब और फैमिली मेम्बर्स इसमें जुड़ने से रहेंगे उनको जोड़ दीजिए। असलम साहब हैं पीसीएस ऑफिसर, मैं अगर वो तशरीफ़ फरमा हो तो वो क्लास ले रहे हैं, स्पेशल क्लास ले रहे हैं 12th और 11th के बच्चों की। तो अल्हम्दुलिल्लाह सब अपने अपने तौर पे अपनी अपनी जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। हम उन सभी लोगों का इस्तकबाल करते हैं और उनका शुक्रिया दिल से अदा करते हैं कि अपने अपने प्लेस पे रहकर और इस लॉकडाउन में किस मोहब्बतों से और किस डेडिकेशन से लोग अपने वक्त को निकाल रहे हैं, और लोग तालिब इल्म के लिए और नौजवान नस्ल के लिए, भलाई के लिए काम करने के लिए आ गया है। ये बहुत ही खुशी का मकाम है, और इन सब बातों के साथ में मैं तमाम ही मेंबर्स को, तमाम उन स्टूडेंट्स को इंकरेज करते हुए ये बात एश्योर करना चाहता हूँ कि जो लोग विनर्स हैं वो तो विनर हैं, एक फॉर्मेलिटी है, कुछ नंबर ऊपर हैं या कुछ नीचे हैं तो आप विनर्स हो गए, लेकिन जो लोग उसके बाद में भी हैं लिस्ट में 1, 2, 3 में नाम नहीं है वो भी विनर्स हैं, क्योंकि उन्होंने एक ऑनलाइन कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करने की हिम्मत दिखाई है। तो बच्चों, हिम्मत और हौसला आपको बहुत आगे ले जाएगा, और हमने इसलिए आपके लिए इंतजाम किया है कि ज़्यादातर लोगों को सर्टिफिकेट मिलेंगे, नहीं सबको सर्टिफिकेट मिलेंगे, और सर्टिफिकेट भी वैल्यूएबल होगा, कम से कम कंसोलेशन प्राइज हमने मिनिमम रखा है, और बाकी इंकरेजमेंट के लिए आपके फर्स्ट सेकेंड थर्ड को कैश प्राइज रख दिया है। तो ये कंटिन्यू रहेंगी और आगे भी इस तरह के प्रोग्राम होंगे। आई एम लास्ट में इसको मोहम्मद इमरान साहब भी रोशन डालेंगे और यूसुफ साहब हैं वो रोशन डालेंगे, कमेटी के हजरात इस पर रोशन डालते रहेंगे बीच में। मैं अपनी बात को इन चंद कलमात के साथ में ख़त्म करूंगा। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शाहनवाज अहमद मलिक साहब, आपने हमारे सभी मेहमान का इस्तकबाल किया और दी एकेडमी ऑफ फॉरेन स्टडीज एंड रिसर्च के एम्स ऑब्जेक्टिव पे आपने रोशनी डाली। मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए दावत देना चाहूँगा जनाब नसीम अहमद साहब को, जो कि आज के हमारे प्रोग्राम के मेहमान खसूसी भी हैं। आप जो है एक्स लीगल काउंसिल ONGC रहे हैं, और मौजूदा वक्त में आप मदद फाउंडेशन ट्रस्ट के चेयरमैन भी हैं, जो कि इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करने में आपने काफ़ी सपोर्ट किया है, हर तरह से आपने गाइडेंस भी दिया है और फाइनेंशियल सपोर्ट भी आपने किया है। सर, मैं आपको दावत देना चाहूँगा कि इस प्रोग्राम को में मौजूद तमाम पार्टिसिपेंट्स के लिए आप कुछ अपने उनसे मुखातिब हो, और एक इनॉग्रल एड्रेस के लिए मैं आपको इनवाइट करना चाहूँगा। जनाब नसीम अहमद साहब, शुक्रिया भाइयों,
दोस्तों, वालदैन और प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। ये बड़ी खुशी की बात है कि तालीमी एतबार से पहला क्विज, ये क्विज और दूसरे जो प्रोग्राम हो रहे हैं वो आज इनका इनाम तकसीम करने का दिन है। ये बहुत ही खुशी की बात है कि कम से कम हम उस जानिब कदम उठा चुके हैं जिस जानिब हम जाना चाहते थे, तालीमी मैदान में जो हम कुछ करना चाहते हैं उसकी तरफ हमारा ये पहला कदम उठ चुका है। और ये बड़े खुशी की बात है कि इसमें ऐसे नौजवान लोग जुड़े हुए हैं जो हर तरह से टेक्नोलॉजी से लैस हैं। और एक मकसद ये भी हो सकता है कि चूँकि टेक्नोलॉजी से लैस हैं ये लोग, ऑनलाइन प्रोग्राम कर रहे हैं, तो हम अपनी कम्युनिटी और इन जनरल तमाम जो कम्युनिटी है उसमें साइंटिफिक टेंपर पैदा करें जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बच्चों से मेरा ये कहना है कि मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। अल्लाह पाक ने वायदा किया है कि मेहनत कभी रायगा नहीं जाती, इसलिए वो मेहनत करते रहें, पढ़ते रहें और उसी में आगे बढ़ने का रास्ता है, उसी से वो आगे बढ़ सकते हैं और इतने आगे बढ़ सकते हैं जो कि ना उन्होंने सोचा है ना उनके माँ बाप ने सोचा है। इसके साथ ही मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बच्चों को मिले। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जनाब नसीम साहब, आपने अपने खिताब से मुखातिब किया। अब मैं दावत देना चाहूँगा, अगर जनाब मोहम्मद असलम साहब, रिटायर्ड पीसीएस ऑफिसर, अगर आप मौजूद हैं तो बराए मेहरबानी प्रोग्राम में जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं उनसे आप मुखातिब हो। जनाब मोहम्मद असलम साहब, रिटायर्ड पीसीएस ऑफिसर। शायद किसी वजह से प्रोग्राम में जुड़ नहीं पाए तो मैं अपने अगले मेहमान को दावत देना चाहूँगा। हमारे अगले मेहमान हैं जनाब मलिक मज़हर सुल्तान साहब, प्रिंसिपल जज फैमिली कोर्ट उत्तराखंड में आप इस वक्त वर्किंग हैं। सर, आपका बहुत इस्तकबाल है। पार्टिसिपेंट्स को और जो भी ऑडियंस है, सर आप से खिताबत करें। जनाब मलिक मज़हर सुल्तान साहब जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा इस ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को जिसने ऑनलाइन बहुत ही बेहतरीन ये वैलेंटाइन का प्रोग्राम जो है ऑर्गेनाइज किया है, और तमाम ही उन पार्टिसिपेंट्स बच्चों को, सीनियर डिवीज़न और जूनियर डिवीज़न को, जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। पहली बात यह है कि कुछ लोगों की इसमें प्लेस पड़ी है, कुछ की कुछ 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 कोई प्लेस नहीं ले पाए हैं। तो जिनकी कोई प्लेस नहीं है ये तो किसी भी तरह से हॉपलेस ना हो, क्योंकि बस मेहनत करते रहें, कंटिन्यूटी अपनी जिस फील्ड में भी है वो बनाए रहें, तो इंशाल्लाह कामयाबी एक दिन ज़रूर उनको हासिल होगी। और दूसरी बात, ये मेरी तो आज पहली मीटिंग में ज्वाइन कर रहा हूँ, इत्तेफाक से मीटिंग्स को ज्वाइन नहीं कर पाया था। बहुत बेहतरीन ये काम अराइन कमेटी ने बहुत बेहतरीन ये काम किया है, और इस ग्रुप में सारे ही मेम्बरान जो है वो अपनी अपनी फील्ड के माहिर हैं। जो आने वाली जनरेशन है उसके लिए हम मिलके बहुत कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि अभी मैं देख रहा था कि अभी कोचिंग का प्रोग्राम के बच्चे कोचिंग भी ऑनलाइन ले सकते हैं। दूसरा ये कि इसमें हम जो है नई जनरेशन की काउंसलिंग कर सकते हैं और भी बहुत सारे काम कर सकते हैं। तो बहुत बहुत मुबारकबाद इस ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को और सारे ही बच्चों को जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी मलिक वज़ीर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अपने वसीर तफरूज अल्फाज से मुखातिब हुए आप। मैं
एक बार फिर से दावत देना चाहूँगा जनाब मोहम्मद असलम साहब, अगर आप दोबारा अगर जुड़े हैं तो बराए मेहरबानी आप शायद प्रोग्राम में नहीं है मौजूद जी। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते आगे बढ़ाते प्रोग्राम को मैं दावत देना चाहूँगा जनाब रिहान असद साहब को, शुरू से लेकर आज तक हमारे साथ जुड़े रहे हैं और हर हर वक्त हर मुकाम पे आपने जो है एकेडमी के लिए बहुत सपोर्ट किया है। आज के प्रोग्राम में भी आपने आप जज रहे हैं, स्पीच में भी आपने अपना सपोर्ट किया और ऐसे राइटिंग के भी आप जज रहे हैं, तो मैं आपको दावत देना चाहूँगा डॉक्टर रिहान साहब जी। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम तमाम हजरात को, हमारे मेहमान खुसूसी तमाम दोस्त अहबाब लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। और सबसे पहले आप सब लोग, खासतौर से आज़म भाई, पूरी टीम, शहनवाज भाई और तमाम लोग जिन लोगों ने ये काइंड इनिशिएटिव स्टार्ट किया, और माशाल्लाह इट इज़ गोइंग इन अ वेरी वंडरफुल वे, बहुत अच्छी तरीके से जा रहा है, और इसी पॉजिटिविटी के साथ जिस तरह से यूथ को मोटिवेट कर रहे हैं, एजुकेट कर रहे हैं, और ख़ास तौर से आजकल के ज़माने में ऑनलाइन टूल्स का अच्छा इस्तेमाल, दिस इज़ आई थिंक वन ऑफ द स्ट्रेंथ ऑफ दिस कमिटी एंड वर्क, और इंशाल्लाह इसी तरह से ये चलता रहे। और मेरी तरफ से बहुत बहुत खैर मुबारक आप सब लोगों को। शुक्रिया आदम भाई, जजाकल्ला खैर, मैं यहाँ पे अपनी बात को ख़त्म करना चाहूँगा। जी बहुत शुक्रिया रियान साहब। अब मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, हम लोग अब चलते हैं, चूँकि हमने वक्त रखा था हमारे मेहमान के, मेहमान शायद एक दो मेहमान जुड़ नहीं पाए, तो प्रोग्राम को आगे बढ़ा रहे हैं, तो मैं दावत दूंगा मिस्टर अहमद सलमान, यंग जर्नलिस्ट हैं, आप इसके होस्ट रहे हैं स्पीच कंपटीशन के, तो आप थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहेंगे जो पार्टिसिपेंट्स ने इस कंपटीशन में हिस्सा लिया, तो कुछ बताएं कि कितने पार्टिसिपेंट्स थे और कहां कहां से, किस किस कैटेगरी में। अहमद सलमान, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। इसमें तकरीबन 50 लोगों ने स्पीच में फॉर्म फिल किया था और तकरीबन 20 स्टूडेंट ने हमें जो है स्पीच शेयर की और हमें भेजी, जिसमें सीनियर ग्रुप में 5 स्टूडेंट हैं। स्टूडेंट का नाम लेने से पहले हमारे जो जजेस थे डॉक्टर रेहान असद साहब और प्रोफेसर असद मलिक साहब, उन्होंने जो है इसको जज किया और बहुत अच्छे से जो है वक्त दिया और इसको प्रॉपर तरीके से जजिंग की। तो जो इन लोगों ने जो है फोकस किया है तो इस पर कॉन्टेंट, डिलीवरी, लैंग्वेज और बैकड्रॉप पे, इन 4 पॉइंट पे फोकस किया है और फिर उसके बाद रिजल्ट दिया है। तो मैं जिन जिन स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया है उनका नाम बता देता हूँ। अदीबा मलिक है, सीनियर ग्रुप है ये, मोहम्मद अरसिन, कामरान, मन्नत फातिमा, वरीशा मलिक। जूनियर में बताते हैं, जूनियर में शबनम फातिमा है, हम्माद है, शाफिया सकीन है, कैसर रजा है, आरजू फातिमा है, समरा मलिक है, मारिया आसिफ है, सैफ है, अरसीना फातिमा, काशिफा, कशिश फातिमा, जुहैद फातिमा, फाजला, सनाउल मुस्तफ़ा एंड उस्फा मलिक। ये स्टूडेंट थे जिन्होंने स्पीच में पार्टिसिपेट किया है, जूनियर एंड सीनियर। बहुत शुक्रिया अहमद सलमान। मैं अभी दावत देना चाहूँगा, हमारे एक मेहमान हैं जनाब मोहम्मद असद साहब, रिटायर्ड पीसीएस ऑफिसर, एक्स एसडीएम रामपुर रहे हैं आप। सर अगर आप प्रोग्राम में मौजूद हैं तो अगर आप पार्टिसिपेंट्स का, ये जो भी विनर्स हैं उनका अगर नाम अनाउंस कर सकें। सर जनाब मोहम्मद असद साहब, रिटायर्ड पीसीएस, एक्स एसडीएम, सर अपना माइक ऑन कर लें एक बार। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आपको मुबारकबाद बहुत बहुत इस इवेंट को करने की। तो मैं समझता हूँ कि ज्यादा कुछ कहना है, सिर्फ जो 4 अल्फाज कहते हैं कि उठ बांध कमर क्या करता है, फिर देख खुदा क्या करता है, सब हिम्मत की जो लानी है, पत्थर भी बरसानी है।
आप सब लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। मेरी तरफ से आप अपने सभी साथियों को और इस इवेंट में हिस्सा लेने वाले सभी पार्टिसिपेंट्स को मेरी तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ। अलावा क्योंकि अभी मेरे पास नाम नहीं भेजे गए थे, आज़म साहब ने कहा था कि व्हाट्सएप कर देंगे, लेकिन वो नाम आ नहीं पाए। खैर कोई बात नहीं, मेरी तरफ से आप लोग इस प्राइज डिसिप्लिन कर दीजिए, कोई ऐसी बात नहीं। अल्लाह हाफिज़। जी बहुत शुक्रिया जनाब असद साहब, मैंने आपको व्हाट्सएप किया था लेकिन किसी टेक्निकल इशू की वजह से आप तक पहुंचे नहीं, नेट की वजह से। तो मैं टेक्निकल प्रॉब्लम है ना, ये हो सकती है। जी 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 बिल्कुल। तो मैं आपकी जगह मैं जनाब रिहान असद साहब को दावत दूंगा कि सर आप जो है स्पीच के विनर्स का आप अनाउंस कर दें। और मतलब ये आपस में सर आपका माइक म्यूट हो गया है। जी जी सर आप कुछ फरमा रहे थे सर। जी सर फरमाइए। आजम भाई एक मिनट दें मुझे आप। जी जी नहीं असद साहब नाम अनाउंस करना क्या असद भाई को। जी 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 आप जी जी मैं दानिश वारसी साहब से भी गुजारिश करूंगा कि आप तैयार रहें, जो भी हमारे स्पीच के विनर्स हैं उनका कुछ एक छोटा क्लिप तैयार किया गया है। तो जैसे ही रियान असद साहब आप नाम अनाउंस करेंगे तो आप एक बार उनका एक वीडियो शो कर दें, छोटा सा शॉर्ट वीडियो बनाया है जो भी टॉप विनर्स हैं। जी आजम भाई असद साहब कुछ कहना चाहते हैं। मैं स्टार्ट करता हूं। पहले तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन इन तमाम बच्चों को जिन्होंने आगे बढ़ के इसमें पार्टिसिपेट किया और जिस तरह से इन्होंने अपने मोटिवेशन के साथ तमाम लोगों ने अपने सबमिशन किए। तो खैर ये जो जैसे कि मजहर भाई ने पहले फरमाया और बाकी नसीम साहब ने फरमाया, असद साहब ने फरमाया कि ये सब तो एक मेरे ख्याल से पार्टिसिपेशन और उसमें अवार्ड विनिंग एक तरीका है मोटिवेट करने का। जो लोग नहीं हैं नामों में उनके लिए भी सारा मोटिवेशन है और उनके लिए भी तमाम मुबारकबाद है बच्चों के लिए। खैर तो मैं स्टार्ट करता हूँ यहाँ ग्रेड फाइव से स्पीच कॉम्पिटिशन में। फजला है ग्रेड फाइव की, शी गॉट द फर्स्ट प्राइज, कॉन्ग्रेचुलेशन टू हर इन जूनियर कैटेगरी। नंबर टू सेकेंड प्राइज समरा मलिक, शी इज अगेन फ्रॉम ग्रेड सेवन किच्छा उधम सिंह नगर से हैं ये। बहुत अच्छा इनका स्पीच डिलीवरी थी और बाकी चीजें थी समरा मलिक की, शी गॉट सेकेंड प्राइज इन द स्पीच कॉम्पिटिशन। नंबर थ्री पे हैं शफिया शकील, शी इज ग्रेड एट स्टूडेंट शाहीन बाग दिल्ली से हैं ये। इनकी भी स्पीच डिलीवरी बहुत अच्छी थी, कंटेंट भी बहुत अच्छा था और तमाम जजेस ने मेरे ख्याल से बहुत ईमानदारी के साथ इनको इवेलुएट किया। अब हम आते हैं सीनियर्स के प्राइस पे। तो स्पीच कंपटीशन में ये मन्नत फातिमा हैं और ये हल्द्वानी उत्तराखंड से हैं। शी डिलीवर्ड वन ऑफ द बेस्ट स्पीचेस सीनियर्स कैटेगरी में, कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर हर। नंबर टू पे हैं मोहम्मद कामरान, ये इनका बरेली से ताल्लुक है, स्पीच कॉम्पिटिशन में ही इज नंबर सेकेंड। और नंबर थर्ड पे हैं वैशा मलिक, शी इज ऑल्सो स्टूडेंट ऑफ ग्रेड टेंथ सिरौली किछा उधम सिंह नगर। तो कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल ऑफ देम। आजम भाई अभी कोई दूसरी कैटेगरी भी है उसको भी अनाउंस करना है। जी नहीं शुक्रिया रियान साहब, मैं जो आपने नाम अनाउंस किए हैं एक बार क्विकली मैं शो कर देता हूँ सबको, मेरा स्क्रीन शो हो रहा है। जी जी दानिश भाई रुकिए अभी दानिश भाई। जी देख पा रहे हैं सेकंड प्राइस समरा मलिक, जैसा रियान साहब ने भी अनाउंस किया ये विनर्स के नाम है जूनियर्स की कैटेगरी में। शफिया शकील थर्ड प्राइज है, ग्रेड एट की हैं। सीनियर्स में मन्नत फातिमा जैसा कि अभी अनाउंस किया गया, मोहम्मद कामरान सेकंड प्राइस आपने लिखा है और वडिशा मलिक थर्ड प्राइस। तमाम विनर्स को बहुत बहुत मुबारकबाद, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। मैं दानिश प्ले करेंगे, वीडियो प्ले करेंगे प्लीज। जी दानिश साहब आपको मैं दावत दूंगा कि आप वीडियो प्ले करें। शॉर्ट वीडियो potentials. What is the value, give meaning and purpose to
आना बाबा आवाज आ रही है आपको, आप कर रहे हैं? मोहम्मद दानिश जी जी आवाज ओपन की साउंड रिप्ले कर दीजिए आवाज को. The path will a good character and better society and help people make the right choices and decisions. However, today's society experiences the Danish आवाज नहीं आ रही है. Danish मलिक आवाज एक माइक म्यूट है. एक मिनट मेरा माइक. Danish अपना माइक ऑन कीजिए जी. अभी आ रही है क्या? दोबारा से प्ले कीजिए. दोबारा से जी जी. The youth is very important because they will be our future. Today, they might be our partners. Tomorrow, they will go on to become leaders. They are very enthusiastic and energetic. They have the ability to learn and adapt to the environment. Similarly, they are willing to learn and act it as well to achieve their goals. A youth can bring social reform and improvement in the society. Starting with a famous quote by Gandhiji, "You must be the change you want to see in the world." Youth are a true reflection where the society stands and where it would lead to. We, as the young and the next generation, have the potential to transform the society, touching upon the lives of many around us, creating a bright, flourishing future for many generations to come. The youth who possess the education required to survive rapidly changing world, being politically aware, knowing their rights, are the key to success and need of the hour. Youth are backbone to the nation. They can change the future of the society with their well-being and courageous behavior. They are here to show us that which we have not been willing to look at within ourselves. Unfortunately, today, we find the youth, those who are more interested in other places which are not useful to them as well as nation. They choose to spend their days playing video games and partying all the time. More and more young men of this age group are sitting at home in front of their televisions, playing games all the day, instead of bettering themselves or going to work. They have no vision, and if they do not have dreams, they do not have the drive to make any attempt at achieving them. We must get control of this. We must motivate ourselves. We must motivate our youth. We must teach responsibilities and goal setting. जी बहुत शुक्रिया दानिश साहब. अभी इसका वीडियो नहीं दिख पाया था तो एक बार प्रोग्राम के आखिर में दोबारा से एक बार शो कर देंगे. तो प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं. मैं अब दावत देना चाहूँगा जनाब मोहम्मद हसन रजा साहब, इस्लामिक स्कॉलर हैं. आप नाथ कंपटीशन के होस्ट थे तो मैं आपको दावत दूंगा कि एक ब्रीफ ओवरव्यू दें जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं नाथ कंपटीशन के, कितने पार्टिसिपेंट्स हैं और किस किस कैटेगरी में कितने हैं. मोहम्मद हसन मौजूद सामी ने कहा अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. मैं हमदुनाथ के कंपटीशन के ताल्लुक से मुख्तसर तौर पर कुछ बताने से पहले सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मुफ्ती मोहम्मद शाहरुख साहब का और मौलाना साजे मिसबाही साहब और मौलाना साद जीलानी साहब का और साथ साथ डॉक्टर निशाद फातिमा, इन लोगों ने
जूनियर और सीनियर स्टूडेंट्स की काबिलियत के मुताबिक उन्हें नंबर से नवाजा। नंबर किस बेस पर दिए गए तो हमने इसे चार स्टेप में डिवाइड किया, 25 पर स्टेप, वॉइस क्वालिटी, मॉड्यूलेशन, प्रोनाउंसिएशन, नात एटिकेट्स यानी आवाज़, तरन्नुम, तलफ्फुज और आदाब नात, इस बेस पर नंबर दिए गए। जूनियर ग्रुप में जो है 25 एंट्रीज मौसूल हुई है और सीनियर ग्रुप में 12 एंट्रीज मौसूल हुई। उनके नाम मैं बताना चाहता हूँ। जूनियर ग्रुप में है जोया फातिमा, अमीनुल आरफीन, मोहम्मद हसन, अलवीरा मलिक, सनाउल मुस्तफ़ा, आरजू फातिमा, जैनब, गुलफिजा, उज़मा, काशिफा, खुशनूर, सजदा, परहीन, मोहम्मद रैयान, शबे नूर, कैश रजा, हमजा बारसी, जोया फातिमा, अमीन और मुनीबा फातिमा, अर्शीना फातिमा, रक्षी मलिक, समरा मलिक, मारिया आसिफ, कशिश फातिमा, जुनैरा फातिमा, शिफा। और सीनियर ग्रुप में है मोहम्मद रूज, मोहम्मद अरशिल, सुफियान मलिक, सफूरा अहमद, लाइबा इमरान, मन्नत फातिमा, मोहम्मद बिलाल, हसान मुस्तफ़ा, सुम्बुल मलिक, अदीबा मलिक, सबा नदीम, मोहम्मद तफजुल। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। बहुत शुक्रिया मोहम्मद हसन रजा साहब। मैं अब दावत देना चाहूँगा जनाब मोहम्मद असलम साहब को। आप स्टेट प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर हैं मनरेगा उत्तराखंड में और स्टेट इलेक्शन के इंचार्ज भी हैं उत्तराखंड में। जनाब मोहम्मद असलम साहब बराए मेहरबानी इस नात कंपटीशन के विनर्स का अनाउंसमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम, मेरी आवाज़ पहुँच पा रही है? जी जी। सभी पार्टिसिपेंट्स को मुबारकबाद देते हुए जैसा मुझे हुक्म हुआ है कुछ लोगों के नाम लेने हैं। तो सबसे पहले उसमें जोया फातिमा है जो तीसरे नंबर पे हैं जूनियर ग्रुप में, जो 5 से 8वीं क्लास तक का था उसमें जोया फातिमा जो तुमड़िया पीलीभीत से हैं और 5वीं क्लास के तालिब इल्म हैं वो तीसरे नंबर पे हैं। उनके बाद में दूसरे नंबर पे जैनब जो अमरिया से हैं और 8वीं क्लास में पढ़ती हैं वो हैं। और बहुत मुबारकबाद अमीनुल आरफीन, वो भी अमरिया से हैं। शायद फिक्स हो गया था ये कि सब यूपी वालों को देने ही, लेकिन ये मजाक था। और बहुत बहुत मुबारकबाद आप सारे लोगों को। अब मैं सीनियर ग्रुप की तरफ आता हूँ जो 9th class से 12th class तक का था। तो उसमें जो तीसरे नंबर पे हैं वो लाइबा इमरान हैं, आप गाजियाबाद से के रहने वाली हैं और 11वीं क्लास में आप पढ़ती हैं। दूसरे नंबर पे सुम्बुल मलिक जो सितारगंज से हैं और 12वीं क्लास में पढ़ते हैं। और पहले नंबर पे मोहम्मद उरूज जो ढकिया से हैं, अभी हम शायद उनकी थोड़ी से क्लिप देखेंगे भी, तो वो ढकिया बहेड़ी से हैं और 10वीं क्लास के तालिब इल्म हैं। पर इसमें थोड़ा सा एक जरा सा टाइम लेते हुए मैं ये बताना चाहूँगा कि जब मैं छोटा सा था और मिलाद हुआ करते थे तो बहुत शौक था मुझे कि मैं भी जो है वहाँ उस पर बैठूँ, मसनद पे बैठूँ, और कुछ बहुत सारी नाते याद भी कर रखी थी, लेकिन आवाज़ ख़राब होने की वजह से, मतलब आवाज़ अच्छी ना होने की वजह से कभी हिम्मत ही नहीं हुई कि वहाँ तक जा सके। तो मैंने अपने बेटे को भी, वो हालांकि क्लास 3rd class में है अहमद मुस्तफ़ा, उसका भी इसमें कराया था सिर्फ उसको वो करने के लिए। इधर आ जाए, तो इसको थोड़ा शौक है। और मुझे लगता है कि मैं जो कमी, मैं अपने अंदर जो इस वक्त कमी महसूस करता था उस वक्त, हो सकता है मेरा बेटा या और मेरा भतीजा भी है वो भी अच्छा अच्छे नात पढ़ता है, आवाज़ भी अच्छी है, तो वो लोग पूरा कर सके। पर इसमें ये बताने के लिए था। और बाकी सारे लोगों को बहुत मुबारकबाद जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया, जो इस 6 लोगों में नहीं आ पाए उन सारे लोगों को भी बहुत मुबारकबाद। आप सारे लोगों को सर्टिफिकेट भी और
जो फर्स्ट और सेकंड थर्ड प्राइज जो कैश प्राइजेज है उन सबकी बहुत मुबारकबाद, बहुत शुक्रिया आपका। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद असलम साहब, मैं क्विकली वो दिखाना चाहूंगा जो भी रिजल्ट आपने अनाउंस किया है, एक बार दिखा देते फिर दानिश साहब उसका वीडियो प्ले कर देंगे ताकि जो भी कोई इसका स्क्रीनशॉट भी लेना चाहे तो ले सकते हैं। स्क्रीन शो हो रहा है मेरा, सभी के स्क्रीन शो हो रहा है मेरा? यस सर। जी जी एक बार क्विकली इसको देखते हैं। फर्स्ट प्राइज अमीनुल आरफीन, सेकंड प्राइज जैनब जूनियर सी कैटेगरी में, थर्ड प्राइज गोया फातिमा सीनियर्स की कैटेगरी में, मोहम्मद रूज फर्स्ट प्राइज, संबुल मलिक सेकंड प्राइज, लाइवा इमरान थर्ड प्राइज। जी दानिश साहब आप थोड़ा वीडियो प्ले कर दें, मैं अपना स्टॉप कर रहा हूँ। दानिश वारसी साहब नाप का अगर हमारे पास कुछ क्लिपिंग है तो एक बार प्ले कर दें ताकि जो विनर्स हैं उनकी आवाज़ और उनका सब हम लोग भी सुन सकें जो भी आज के प्रोग्राम में ऑडियंस हैं। जी मुझे शायद कुछ इशू आ रहा है, मैं कोशिश कर रहा हूँ दोबारा से। जी एक मिनट का टाइम ले लें। जी अभी विजिबल है सबको? नहीं आप प्रोग्राम को कंटिन्यू करिए, वो दोनों वीडियो एक साथ चल जाएंगे जो बच्चे। जी बस एक सदा आती है बराबर,
बस एक सदा आती है बराबर, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। कि अपने दिल का है उन्हीं से आराम, सौंपे हैं अपने उन्हीं को सब काम। अपने दिल का है उन्हीं से आराम, सौंपे हैं अपने उन्हीं को सब काम। लौ लगी है कि अब उसे दर के गुलाम, लौ लगी है कि अब उसे दर के गुलाम। चारे दर्द रजा करते हैं, चारे दर्द रजा करते हैं, वस्फे रुख उनका किया करते। जी बहुत शुक्रिया दानिश साहब। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। मैं अब दावत देना चाहूँगा जनाब ताबिश मलिक साहब को। स्कॉलर हैं, सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स हैं और कोचिंग इंस्टीट्यूट भी चलाते हैं, बच्चों को कोचिंग भी कराते हैं। आपने क्विज कंपटीशन के आप कोच रहे हैं, आपके साथ में इमरान, डॉक्टर इमरान मलिक भी हैं। तो मैं ताबिश साहब को दावत दूँ कि एक बार क्विज कंपटीशन में जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं, एक बार उनका ओवरव्यू आप हमारे ऑडियंस को बताएं। और 18 गर्ल्स थे। उसके बाद जब प्रीलिम्स हुआ तो उसमें हमने सीनियर्स के 24 रिस्पॉन्स मिले, मतलब 24 लोगों ने सीनियर्स में दिया था और 16 जूनियर के रिस्पॉन्स मिले। देन जो हमारा फ्री था वो था क्वालिफाई इन नेचर, मतलब कि जो उसमें मार्क्स आने थे वो केवल क्वालिफाई के लिए थे, जिसकी कट ऑफ हमने रखी थी 15 मार्क्स। उसके बाद उसमें से 10 कैंडिडेट, यानी कि सीनियर से 10 और जूनियर से 10 कैंडिडेट आए थे। देन जो मेन्स था हमारा, जो वाई या फिर इंटरव्यू की तरह हुआ था, उसमें से हमने फाइनल कैंडिडेट सेलेक्ट किए थे, जो 3 कैंडिडेट हर ग्रुप से लिए गए थे और उसके नाम शायद मैंने आपको शेयर कर दिए हैं आजम जी, वो आप बता दीजिए या फिर मैं बता दूँ उनके नाम एक बार अगर आप रीड आउट कर दें तो क्विकली, अगर आपके पास जूनियर में जो है फर्स्ट पे है मोहम्मद अम्मार मलिक, सेकेंड पे सनाउल मुस्तफ़ा और थर्ड पे शाफिया। नहीं, टोटल आप टोटल पार्टिसिपेंट्स के नाम अनाउंस कीजिए। अभी रिजल्ट्स के लिए मैं हमारे मेहमान को दावत दूंगा, अब टोटल पार्टिसिपेंट्स के नाम अनाउंस कर दीजिए। कैंडिडेट्स के नाम अनाउंस करो, जितने भी पार्टिसिपेंट थे क्विज में, अगर उनके नाम है आपके पास, नहीं तो फिर मैं अपने मेहमान को। ठीक ठीक है जी, जी शुक्रिया, ठीक है। तो मैं अब दावत देना चाहूँगा जी, डॉक्टर मोहम्मद असद साहब, असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ लॉ जामिया मिल्लिया इस्लामिया न्यू दिल्ली। सर आप से गुजारिश है कि क्विज कंपटीशन के जो भी विनर्स हैं आप उनके नाम अनाउंस कर दें। ठीक जी, अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहूंगा रायन एकेडमी को, ये जो टैलेंट हंट का कॉम्पिटिशन कराया, और उसके बाद मुबारक उन सारे पार्टिसिपेंट्स को, उन बच्चों को जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया, चाहे वो विनर और लूजर इसमें कुछ नहीं है, पार्टिसिपेशन है वो उसका ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। और ख़ास बात यह है कि यहाँ अपने सब जगहों से बच्चों ने पार्टिसिपेट किया और अपना जो हुनर है उन्हें दिखाने का एक मौका आपने दिया, उसके लिए आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। तो मैं पहले सीनियर ग्रुप का रिजल्ट बताना चाहूँगा, जो 9 से 12 तक है। थर्ड प्राइज गोज टू अशाद फारूकी, जो 11th के हैं, शास्त्री नगर बरेली के रहने वाले हैं। फर्स्ट प्राइज अशद फारूकी को मिलता है। और जो सेकंड प्राइज है वो है दानिश शाहन, ये टीटागढ़ कोलकाता के हैं, 12th के स्टूडेंट हैं। और थर्ड प्राइज जाता है अतूफा अहमद को, जो 10th की स्टूडेंट हैं और वैशाली गाजियाबाद से हैं। तो इनको बहुत बहुत मुबारकबाद। और उसके बाद अब जूनियर ग्रुप है जिसका, जो 5th क्लास से 8th क्लास तक है, और इसमें फर्स्ट प्राइज गोज टू मोहम्मद अम्मार मलिक, 8th क्लास के स्टूडेंट हैं, फर्स्ट इनकलेब बरेली से। सेकंड क्लास
सेकंड प्राइज सनाउल मुस्तफ़ा, ये भी फिफ्थ क्लास के स्टूडेंट हैं, सरहना तुर्कुनिया के रहने वाले हैं। और थर्ड प्राइज गोज टू शाफिया शकील जो एट क्लास की हैं, शाहीन बाग की रहने वाली हैं। तो आप सबको बहुत बहुत मुबारकबाद, और साथ ही साथ मुबारकबाद उन सभी पार्टिसिपेंट्स को जिसने क्विज कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट किया, और शुक्रिया बहुत बहुत अरायन अकेडमी का मुझे ये मौका देने के लिए। और उम्मीद है बच्चे आगे भी इसी तरह से पार्टिसिपेट करेंगे। हौसला अफजाई के लिए हमारे सीनियर सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर हसन साहब। मैं क्विकली रिजल्ट्स जो स्क्रीन पे शो कर देता हूँ। सीनियर कैटेगरी में फर्स्ट प्राइज अशाद फारूकी ग्रेड 11, दानिश शाह सेकेंड प्राइज, अतुफा अहमद थर्ड प्राइज, जूनियर्स की कैटेगरी में फर्स्ट प्राइज अमार मलिक, सेकेंड प्राइज सनाउल मुस्तफ़ा, थर्ड प्राइज शफिया शकील। जी बहुत शुक्रिया अच्छा साहब, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। दानिश साहब ने शायद कुछ वीडियो बनाया रखा है, मोहम्मद दानिश। जी जी मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ। जी हाँ प्रेजेंट की ये पहला क्वेश्चन है हमारे के लिए, नंबर ऑफ डेज इन रमजान। स्क्रीन शो नहीं हो रही है, पहले स्क्रीन शो नहीं हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजमेर शरीफ इज फेमस फॉर, किसका वहां मजार है? जी पॉसिबल विजिबल है? ओके विजिबल नहीं, स्क्रीन नहीं आई है अभी। हाँ अब अजमेर शरीफ की मजार सर ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ने। राइट आंसर सही है। थर्ड है, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस शहर में पैदा हुए थे? सर प्रॉफिट मोहम्मद किस शहर में पैदा हुए थे? सर मक्का। राइट आंसर है। नेक्स्ट है, इस्लामिक कैलेंडर का पहला मंथ कौन सा होता है? मुहर्रम। नेक्स्ट है, हिजरत का मींस क्या होता है? सर हिजरत पर किसी किसी जगह से कहीं और जगह से चले जाना। सनाउल मुस्तफा, नाउन क्या होता है? नाउन इज अ नेम ऑफ पर्सन प्लेस और थिंग। चाचा का जो नाम है निक नेम वो किसका है, किसको चाचा के नाम से जानते हैं? जवाहरलाल नेहरू। चपिया आप सुन रही है हमारी आवाज को? यस सर। सवाल है कि COVID-19 की फुल फॉर्म क्या है? सर COVID-19 की सर आई थिंक कोरोना वायरस। कैपिटल ऑफ गोवा। सर कैपिटल ऑफ गोवा सर हमें पता है पनाजी आंसर गोवा की कैपिटल। किसके जन्मदिन को टीचर्स डे के नाम से? डॉक्टर सर्वपल्ली राधा कृष्णन। डॉक्टर सर्वपल्ली राधा कृष्णन। ओके राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन। राइट आंसर। शुक्रिया दानिश साहब। एक एक क्लिप और है सीनियर पोर्शन में, उसको चलाइए। जी शो कर दीजिए प्लीज। जी अशाद फारूकी। यस सर। तो आप बताइए जो पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था जी वो किसके बीच में हुआ था? मतलब किस किसके बीच में हुआ था पानीपत का थर्ड बैटल? जी जी मराठा और अफगान के बीच में हुआ।
पंजाब केसरी के नाम से कौन जाना जाता है, ये पूछा है सवाल, आप जवाब दीजिए, आपका टाइम शुरू। पंजाब केसरी लाला लाजपत राय। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को किस दिन फांसी दी गई थी, किस डेट में? 23 मार्च। हु इज द कैप्टन ऑफ इंडियन क्रिकेट टीम हु वन वर्ल्ड कप इन 1983? कपिल देव। अतुफा अहमद, अब बताइए कि व्हाट इज द फुल नेम ऑफ मुफ्ती आजम हिंद? सर मुस्तफा रजा कादरी। राइट आंसर। जो ऑफ द स्टेट ऑफ इंडिया हैज द मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ फॉरेस्ट कवर, मतलब के सबसे ज्यादा परसेंटेज जो जंगल की है वो किस स्टेट की है? सर मध्य प्रदेश। नो, इट्स मिजोरम। 85.41%। मध्य प्रदेश की जो है वो है 30.72%। लैंड में ज्यादा है मध्य प्रदेश, बट परसेंटेज में मिजोरम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट द गंगा रिवर फ्लो द मैक्सिमम लेंथ, मतलब गंगा जो नदी है वो सबसे ज्यादा किस स्टेट में बहती है? तो इसका आंसर जो होगा बेटा वो है उत्तर प्रदेश। हु अज्यूम द टाइटल ऑफ अमीरुल मोमिनी? सर बीबी आयशा। नहीं, इल्तुतमिश। द बर्थ प्लेस ऑफ डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, सिटी या स्टेट का नाम बताओ जहाँ एपीजे अब्दुल कलाम पैदा हुए थे? तमिलनाडु। के सिटी का नाम याद है? सर रामेश्वरम। जी, वेरी गुड, राइट आंसर है। दानिश बताइए, हिंदुस्तान में इस्लामिक एम्पायर की नींव रखने वाले शख्सियत का नाम? मोहम्मद गौरी। पांडी वाश की लड़ाई हुई थी, ठीक है, वो किस किस के बीच हुई थी? नहीं पता। ये हुई थी ब्रिटिश यानी कि अंग्रेज और फ्रेंच कंपनी के बीच। दानिश आप ये बताएं, उन 10 सहाबियों का जिनकी मतलब जिनको अशरा मुबशरा कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उनको दुनिया में ही जन्म दी, इसी वजह से उन्हें अशरा मुबशरा कहा जाता है। ये खुला और मुबारक क्या चीज होती है इस्लामिक कानून में? खुला और मुबारक। खुला खुला ये होता है खुला। कि अगर जी अगर कोई बीवी चाहती है अपने शौहर से अलग होना तो वो उससे जो है रकम ले लेती है और उसके बाद उससे अलग हो जाती है, इसको खुला कहते हैं। बहुत शुक्रिया दानिश मलिक साहब। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, मैं अब दावत देना चाहूँगा डॉक्टर शहजाद अहमद, फिजियोथेरेपिस्ट हैं आप, आप जो है ऐसे राइटिंग कंपटीशन के होस्ट भी हैं, तो एक बार आप थोड़ा सा ब्रीफ ओवरव्यू कर दें कि जो भी पार्टिसिपेंट थे उनका क्या बैकग्राउंड है, कितने पार्टिसिपेंट रहे इस कैटेगरी में। डॉक्टर शहजाद अहमद जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, जी जी, आवाज़ आ रही है मेरी? जी बिल्कुल सर। एक्चुअली इसमें जो सीनियर सेक्शन में थे वो 13 पार्टिसिपेंट थे ऐसे में, और जूनियर में जो थे वो 19 पार्टिसिपेंट थे, और इसका जो टाइप ऑफ राइटिंग था वो हैंड राइटिंग था, और दूसरा टाइप करके PDF में से किया है, और इसका जो क्रिएटिविटी, इसका जो मार्किंग का था वो क्रिएटिविटी 30 मार्क्स, कंटेंट 30 मार्क्स, और होलिस्टिक अप्रोच 20 मार्क्स, स्ट्रक्चरिंग 10 मार्क्स, और ग्रामर 10 मार्क्स, फॉर्मेट 5 मार्क्स एंड ग्राम, यही था इसका। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर शहजाद अहमद। ऐसे राइटिंग के विनर्स का अवार्ड डिक्लेरेशन के लिए मैं दावत देना चाहूँगा जनाब मोहम्मद जीशान साहब, PCS ऑफिसर हैं आप, असिस्टेंट कमिश्नर GST हैं। सर आपका इस्तकबाल है, आप इस कैटेगरी के जो भी विनर्स हैं आप उनका नाम अनाउंस करें। जी अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ आ रही है मेरी सब लोगों को? जी बिल्कुल आ रही है सर। सबसे पहले मैं आई वुड लाइक टू कंग्रेचुलेट ऑल द ऑर्गेनाइजर ऑफ अकेडमी ऑफ अराइन स्टडी एंड रिसर्च कमेटी एज वेल एज ऑल द पार्टिसिपेंट जिन्होंने ये टैलेंट हंट कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट किया। ये बहुत ही सब लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि इतना अच्छा प्रोग्राम, इतना अच्छा आइडिया जिन लोगों ने इसको लाए, और ख़ासकर रिहान, तो डॉक्टर रिहान से तो मेरी बात होती रहती थी पहले भी, तो बहुत पहले से
रेहान इस तरह की एक्टिविटी में लगे हुए थे और उन्होंने एक बुक एक किताब भी लिखी है बहुत अच्छी आरआईएन कम्युनिटी के ऊपर। तो हम लोग एक इस तरह के प्लेटफॉर्म की ज़रूरत तो बहुत पहले से महसूस कर रहे थे और लेकिन अच्छा है कि सब लोग मशरूफ़ हैं लेकिन उसके बावजूद भी एक इस तरह का आइडिया निकाला और सब लोगों को कम से कम एक मुलाकात का मौका मिलेगा, अपने आइडिया शेयर करने का मौका मिलेगा। बहरहाल मैं जो विनर्स हैं इस कंपटीशन में, ऐसे कंपटीशन में उनका नाम अनाउंस करने जा रहा हूं। दो, जैसे कि बताया गया कि दो कैटेगरी थी, जूनियर ग्रुप और सीनियर ग्रुप। तो सबसे पहले मैं जूनियर ग्रुप के जो विनर हैं उनका नाम मैं अनाउंस करूंगा। उन सब स्क्रीन पर हो रही है क्या? आवाज़ क्या नहीं आ रही मेरी? तो जूनियर ग्रुप में जो फर्स्ट प्राइज विनर हैं वो समरा मलिक और ये क्लास 8 के स्टूडेंट हैं, सिरौली कला से इनका ताल्लुक है और ये 7th स्टैंडर्ड में हैं। इनको बहुत बहुत मुबारकबाद फर्स्ट प्राइज इनको अचीव करने की। सेकंड नंबर पर जो सेकंड प्राइज विनर हैं वो हैं आरजू फातिमा, ये क्लास 5 की स्टूडेंट हैं और ये सरैनी तुर्कनिया से ताल्लुक है इनका। थर्ड प्राइज विनर हैं जिक्रा मलिक, ये क्लास 8 की स्टूडेंट हैं और ये रहेपुरा गनीमत बरेली से ताल्लुक़ है इनका। तो इन सब लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद। इसके बाद जो सीनियर ग्रुप है, सीनियर ग्रुप में जो मेरे ख्याल से 9th से 12th तक के जो स्टूडेंट थे उनको सीनियर ग्रुप में लिया गया है। तो सीनियर ग्रुप में जो फर्स्ट प्राइज विनर हैं मोहम्मद हिलाल मलिक, ये क्लास 10th के स्टूडेंट हैं और ये पीलीभीत गांव का नाम थोड़ा क्लियर नहीं है कौन सा गांव है, ये सिविल लाइन्स, हाँ सिविल लाइन पीलीभीत है ये। फर्स्ट प्राइज विनर हैं इनको बहुत बहुत मुबारकबाद। सेकंड प्राइज विनर हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा, ये भी क्लास 10th के स्टूडेंट हैं, इनका नाम मेंशन नहीं है किस जगह से ताल्लुक़ रखते हैं, इनको मेंशन नहीं किया गया है इसमें। और थर्ड प्राइज विनर हैं आसिफा मलिक, ये क्लास 12th की स्टूडेंट हैं और रेजिडेंट ऑफ रहपुरा गनीमत। तो सभी पार्टिसिपेंट को और सभी प्राइज विनर को बहुत बहुत मुबारकबाद और मैं उम्मीद करता हूं कि जो आरआईएन एकेडमी है इस तरह की और इनोवेटिव आइडिया लेकर आएगी। हम लोग भी जहां जहां ज़रूरत महसूस है, जहां ज़रूरत पड़ेगी हम लोग अवेलेबल हैं। थोड़ा सा चूँकि जीएसटी में आजकल आप जानते हैं कि ट्रांजिशन फेज है, थोड़ा सा ओवरलोड है, काम बहुत चल रहा है। तो मैं चाहकर भी, हालांकि मेरा बहुत मन था कि इसमें मैं एक्टिवली पार्टिसिपेट करूं, लेकिन चूँकि आज हमारा डिपार्टमेंट बहुत ही ट्रांजिशन की फेज से गुजर रहा है और इतने दिन नए नए चेंजेज आते जा रहे हैं तो उसमें अपडेट होने के लिए हमें बहुत ज़्यादा ओवर वर्क, मतलब ओवर इस वक्त हैं हम लोग, काम से बहुत ज़्यादा ओवर बर्डन हैं। बहरहाल सब लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और बहुत अच्छा आइडिया, खासकर मैं डॉक्टर रिहान को, शहनवाज साहब, डॉक्टर आज़म साहब को मुबारकबाद दूंगा। हमारे जो सीनियर हैं नसीम साहब हैं या जो और भी लोग इसमें जुड़े हुए हैं जो पहले से भी राई कम्युनिटी के बारे में लिखते रहे और उनके बहुत से ख्यालात भी आते रहे, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे भी सब लोग इसमें जुड़ेंगे, हम लोग भी अपना कंट्रीब्यूशन जिस लेवल पे होगा देने की कोशिश करें। थैंक यू। बहुत शुक्रिया मोहम्मद जीशान साहब आपका। ये हमारे 4 कैटेगरी के अवार्ड्स थे, सभी के विनर्स के रिजल्ट डिक्लेयर किए जा चुके हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि सभी को रिजल्ट मिल गया होगा और सभी विनर्स को बहुत बहुत मुबारकबाद और उन लोगों को भी बहुत बहुत मुबारकबाद जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। आप सब लोग को सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज़रूर मिलेगा, विनर्स को भी मिलेगा। इसमें मैं अनाउंस थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि इसमें इसमें कुछ हमने प्राइज मनी भी रखा है ईच कैटेगरी के लिए। तो इसमें मदद फाउंडेशन ट्रस्ट का बहुत सहयोग है, उसके चेयरमैन मोहम्मद नसीम साहब हमारे साथ हैं, आज के मेहमान खसूसी हैं। तो फर्स्ट कैटेगरी का जो अवार्ड है, जैसा कि पैम्फलेट में भी हमने पहले सबको बता दिया था कि फर्स्ट प्राइज 1500 रुपीज़, 1500 रुपये का प्राइज है, उसके साथ साथ सर्टिफिकेट भी मिलेगा, ई सर्टिफिकेट। सेकेंड प्राइज जो है वो 1000 रुपये है कैश प्राइज। थर्ड प्राइज 500 रुपये है। सो ये एक मोटिवेशनल अमाउंट है, मतलब हालांकि
प्राइज मनी कोई मैटर नहीं करता है, मैटर ये करता है कि आपने पार्टिसिपेट किया और आपने अपने सलाहियत का इजहार किया। आप सभी जितने भी विनर्स हैं, आपसे गुजारिश है कि आप प्रोग्राम के एंड तक बने रहें और आप लोग अपने अकाउंट्स की डिटेल्स एडमिन को शेयर कर दें, जो भी चाहे तो शनावाज अहमद साहब को शेयर कर दें या मुझे शेयर कर दें, तो वो आपकी जो प्राइज मनी है उसमें ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। मैं अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाता हूँ और अब मैं दावत दूंगा जनाब मोहम्मद इमरान साहब, इंजीनियर हैं पेशे से और आप गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर हैं, काफ़ी अर्से से आप जो है गवर्नमेंट के साथ काम कर रहे हैं। मैं आपको दावत दूंगा कि एकेडमी के जो एजुकेशनल एंड करियर गाइडेंस कमेटी है उसका कुछ फ्यूचर प्लान आप थोड़ा सा उस पर फोकस करें और किस तरह से हम आगे बढ़ेंगे और भी हमारे फ्यूचर में इस तरह के कंपटीशन ऑर्गेनाइज करने का हमारा क्या प्लान है, उस पर थोड़ा सा आप दो मिनट अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं इमरान अहमद, मेरा नाम है मोहम्मद इमरान नहीं, मैं इमरान अहमद, मीटिंग में मौजूद तमाम अजीज़ों का इस्तकबाल करता हूँ। नसीम साहब, रेहान साहब जैसे तमाम सीनियर्स का शुक्रिया, आपने अकेडमी के कारकुनों की रहनुमाई करके उनकी हौसला अफजाई की। इंशाल्लाह आगे भी आप लोग इसी तरह से रहनुमाई करते रहेंगे। मुझे बेहद खुशी है कि टीम AISR ने कम वक्त में कौम को काफ़ी मेंबर्स से जोड़ने का काम किया, वहीं बच्चों को उनके मुतालिक इंफॉर्मेशन पहुँचाई व टैलेंट हंट कंपटीशन इस टीम ने बहुत अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज कराया। इसके लिए इस टीम के सारे मेंबर्स को बहुत बहुत बधाई, और जिन बच्चों ने भी टैलेंट हंट कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया उन सबको खास तौर से खसूसी तौर से बहुत बहुत मुबारकबाद। इंशाल्लाह अकेडमी आगे भी कुछ इस तरह के प्रोग्राम जल्दी जल्दी करती रहेगी। अभी फिलहाल हम लोगों का एक प्रोग्राम ये है कि हम हर गांव से एक वीडियो मंगवाएंगे, उस गांव के बारे में, उस लोगों के बारे में, कितनी हमारी कौम के लोग उस गांव में हैं, क्या उनका मुस्तकबिल है, क्या किस पोजीशन में है वो, उसके बारे में थोड़ा सा रोशनी डाली जाएगी इन वीडियो में। और उस तरह की वीडियो जो है वो उसमें फर्स्ट प्राइज़ रहेगा 5,000 रुपये, सेकेंड प्राइज़ 3,000 और थर्ड प्राइज़ 2,000। हर गाँव से मंगाई जाएगी, जो वीडियो होंगी हमारे जजेस देखेंगे, जिसकी सबसे अच्छी वीडियो होगी उसको जो है वो प्राइज़ मनी दी जाएगी। और इस तरह के आगे भी इंशाल्लाह अगर जुड़े रहेंगे हम सब लोग आपस में तो प्रोग्राम करते रहेंगे। मेरी अराइन कम्युनिटी के उन अजीज़ों से एक ख़ास दरख्वास्त है जिनका सर्विस से रिटायरमेंट हो चुका है, वो अपना कुछ वक्त अपनी कौम के लिए इस एकेडमी को ज़रूर दें, ताकि एकेडमी आप सीनियर्स की रहनुमाई में अराइन बिरादरी की खिदमत कर सके। जिस तरह से शाहनवाज साहब, आज़म साहब और भी तमाम नौजवानों ने कमेटी के लिए काम करना शुरू किया है, बहुत अच्छे से ये लोग काम कर रहे हैं, बड़ी मेहनत कर रहे हैं, इसी कौम की खिदमत के लिए काम करना चाहते हैं। और मेरी आप सभी से गुजारिश है कि इस बहुत जल्दी से जल्दी इसमें मेंबर्स बढ़ाएं। हमारी कम्युनिटी बहुत बड़ी है लेकिन हमारे मेंबर्स उस हिसाब से अभी बहुत कम है, इन्होंने माशाल्लाह काफ़ी जुड़े हैं, 600 करीब मेंबर्स इस टाइम हो चुके हैं दो महीने के हिसाब से। अराइन कमेटी ने, इस अकेडमी ने बहुत अच्छी अचीवमेंट की है। बाकी मैं तमाम लोगों से एक दरख्वास्त करूंगा कि अपना थोड़ा सा वक्त कमेटी के लिए जरूर दें, बस इसी के साथ मैं अपनी बात खत्म करूंगा। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप सब लोग इसी तरह से आगे भी काम करते रहेंगे मिलजुल के। जी बहुत शुक्रिया इमरान अहमद साहब, माजरत चाहता हूं कि मैंने आपका नाम गलत अनाउंस किया। प्रोग्राम के अख्ताम की तरफ हम बढ़ रहे हैं। प्रोग्राम को खत्म करने से पहले मैं अभी इस मंच को ओपन करना चाहता हूं कि जो भी हमारे मेहमान यहां जुड़े हैं हमारे साथ, जो भी अपनी बात का इजहार करना चाहते हैं, कुछ भी अपने ख्यालात पेश करना चाहते हैं, तो आपका इस्तकबाल है। डॉक्टर शनावाज अहमद साहब, वारसी साहब, आप भी कुछ अगर कहना चाहते हैं तो आपके लिए भी माइक ओपन है, आप कह सकते हैं। बाकी और भी मेहमान जो भी हमारे यहाँ पे ऑडियंस हमारे साथ जुड़े हैं, किसी का भी किसी तरह से कोई भी ख्यालात। आजम भाई जी, जी साहब, एक छोटी सी चीज कहना चाहूंगा मैं सभी को, कि जैसे हम लोग, मैं अपना एक एग्जांपल बताना चाहूंगा, हम लोग वाटर कंजर्वेशन के फील्ड में काम करते हैं, रूरल डेवलपमेंट से जुड़े हुए हैं, तो फिर
उसमें वो काम ऐसा है कि हम जब करते हैं तो हमको रिजल्ट का पता नहीं होता कि क्या कब मिलेगा, मिलेगा वो अनसीन होगा कि नुमाया होगा, कुछ पता नहीं चलता उसमें, लेकिन फिर भी वो काम किया जाता है इसलिए कि हमको कल जो पानी दस्तयाब हो सके और इन सारी जो ज़रूरियात के लिए हो सके, बगैर ये सोचे कि उसका रिजल्ट हमको कब मिलेगा और कितने कितने दिन बाद। तो उसमें सबसे ज़रूरी चीज़ कंसिस्टेंसी है कि आप जिस हिसाब से काम कर रहे हैं उस हिसाब से लगे रहें। तो सिर्फ मेरा बाकी सारे लोगों से और खुद मेरी तरफ से वादा है कि जैसे ज़ीशान भाई ने अभी कहा कि हम थोड़ा वक्त कम दे पाते हैं, लेकिन जितना भी दे पाते हैं, जो जो भी जितना दे पाता है, वो बस कंसिस्टेंस रहे। एक ही जैसे हम कुएं पे देखते हैं कि उसमें एक मिट्टी का घड़ा पत्थर पे निशान मार देता है, तो वो कंसिस्टेंसी है उसकी। तो रिजल्ट बगैर जल्दबाजी किए, रिजल्ट हमको थोड़ी देर में मिले, लेकिन वो बुनियाद इतनी अच्छी आप लोगों ने डाली है कि उस पर इमारत बहुत अच्छी खड़ी होगी, उस पर एक महल बहुत अच्छा होगा, और हमारा जो माजी था हम मुस्तकबिल उससे भी अच्छा कर सकेंगे, इसकी मुझे मतलब उम्मीद है पूरी। बस थोड़ा सब्र रखें और इसी हिसाब से चलते रहें। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जी, बहुत शुक्रिया मोहम्मद असलम साहब आपके मोटिवेशनल वर्ड्स के लिए, आपके शुक्रगुजार हैं। आप भी शुरू से अपने मसरूफियत से अपना वक्त निकाल कर आप हमारे साथ लगे रहे हैं। अभी मैं फिर से दावत देना चाहता हूँ, कोई भी हमारे मेहमान जो यहाँ पे हैं, आप मौजूद कुछ कहना चाहते हैं, अपनी बात रखना चाहते हैं, कुछ ख्यालात इजहार करना चाह रहे हैं। मोहम्मद असद साहब रिटायर्ड पीसीएस ऑफिसर कुछ कहना चाह रहे थे, उस वक्त आपकी आवाज नहीं आ रही थी सर, आप अगर आप कुछ कहना चाहते हैं। जनाब मोहम्मद असद साहब जी शायद नहीं है, आपका कनेक्शन बीच में छूट गया है। मोहम्मद जी जी, ये कुछ एक थर्ड क्लास के बच्चों के इंट्रीज आई थी वो आपको सेंड किए, उसका जी जी मैं मेरे पास आ गई है, मैं अभी अनाउंस करूंगा उसको भी। बाकी और भी अगर कोई हमारे मेहमान कुछ कहना चाहते हैं, ठीक है, तो मैं अभी ये अनाउंस कर देता हूँ कि यहाँ हमारे कुछ छोटे बच्चों ने भी पार्टिसिपेट किया था, जो कि छोटे थर्ड क्लास, फोर्थ क्लास या फिफ्थ से नीचे के जो भी बच्चे थे, उन्होंने भी वो भी मोटिवेटेड थे और वो भी चाह रहे थे कि इस प्रोग्राम में वो शिरकत करें। हालांकि हमने ये प्रोग्राम फिफ्थ प्लस रखा था, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम उन छोटे बच्चों के लिए भी करेंगे। मैं उनके नाम एक बार पढ़ देना चाहता हूँ, मैं स्क्रीन पर भी मैं उसको डिस्प्ले कर दूंगा। ये है, फर्स्ट नंबर पे है अहमद मुस्तफ़ा, 84 मार्क्स 100 में उन्होंने अचीव किए हैं कंसोलेशन प्राइज, बहुत बहुत मुबारकबाद। सेकंड प्राइज है अलीना मलिक, 77 मार्क्स आपके आए हैं, आपको भी बहुत बहुत मुबारकबाद, आपको भी कंसोलेशन प्राइज मिलेगा। थर्ड है मोहम्मद निस्वा, 66 मार्क्स, आपको भी बहुत बहुत मुबारक, आपको भी इसमें कंसोलेशन प्राइज मिलेगा। तो मैं एक बार क्विकली उनके नाम शो भी कर देता हूँ स्क्रीन पे ताकि सबको दिख जाए, मेरी स्क्रीन शो हो रही है। देख पा रहे हैं? नो सर। देख पा रहे हैं? जी विजिबल है। जी ठीक है, प्रोग्राम के हम खात्मे की तरफ हैं। ये एंड में मैं एक बार फिर से अनाउंस करना चाह रहा हूँ, कोई भी अगर कुछ कहना चाह रहे हैं। मैं ये कहना चाहता था कि इस प्रोग्राम को कितने दिन के बाद आप रिपीट कर सकते हैं, जो और जो लोग इसमें से इसका इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह देख रहे हैं, वो कितने दिन में इसे दोबारा ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, क्योंकि ये बड़ा अच्छा प्रोग्राम है हो गया है। तो अगर हम इसे, मेरे ख्याल से 3 महीने का टाइम सही रहेगा इसे अगर रिपीट किया जाए।
जी मोहम्मद रफी साहब जी, आपका सजेशन बखूबी नोट कर लिया गया है और इस पे अकेडमी हम लोग अलग से बात करेंगे और इंशाल्लाह प्लान यही है कि इसको आगे हम कंटिन्यू करें, क्वार्टरली कर लें या जैसे भी पॉसिबल है बाई मंथली कर लें, तो देखेंगे हम लोग किस तरह से करेंगे, लेकिन इंशाल्लाह ये सीरीज जारी रहेगी और इसमें बहुत सारे लोगों के सजेशन आ रहे हैं, एड ऑन करेंगे इसको। और जैसा कि अभी इमरान अहमद साहब ने बताया कि इसमें हम उन लोगों को छोड़ दे रहे हैं जो गाँव में लोग रहते हैं जिनका भी जो एजुकेशन में नहीं है, लेकिन वो बहुत अच्छे वक्ता हो सकते हैं, बहुत अच्छे अपने गांव के बारे में बता सकते हैं, कम्युनिटी के बारे में बता सकते हैं। वो तो अलग प्रोग्राम है, लेकिन इससे हम इस तरह से ले सकते हैं कि जैसे सीनियर ग्रुप है इंटरमीडिएट क्लास का जी, तो उसमें हम उस टाइप के क्वेश्चन ले सकते हैं, जैसे आई टी आई वगैरह का होता है उसमें पूछे जाते हैं, तो इसे हम अगर हर 3 महीने या 4 महीने जैसा कि आपको क्लासेस करते हैं और फिर उसमें अगर कंटिन्यू रखते हैं, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो मॉनिटरी एस्पेक्ट है फॉर एग्जाम्पल 10,000 मैंने किया था, 15,000 तक बढ़ा दिया जाए, आप देखने की किस तरह से उसे डिस्कस कर सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया जनाब वसीम साहब, इसको हम जरूर इसको डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह, आपकी जो सजेशन है उसको नोट कर लेंगे। जिसका भी माइक ऑन है प्लीज म्यूट कर लें, नगमा परवीन आपका माइक ऑन है इसको म्यूट कर लें, थोड़ा डिस्टरबेंस क्रिएट हो रहा है। जी बहुत शुक्रिया, तो हम प्रोग्राम के आखिर में हैं। हेलो जी बताएं। हेलो अस्सलाम। जी वालेकुम सलाम भाई, क्या आप स्क्रीन शेयर कर सकते हैं ऐसे में जो फर्स्ट आई है? वो हो जाएगा जी, हम कर देंगे, आपको भेज भी देंगे, भेज देंगे। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, एक्चुअली मेरा नाम मोहम्मद अहमद है और एक्चुअली मेरे बड़े जो छोटे भाई हैं एक्चुअली वो अभी नात कॉम्पिटिशन्स में एज ए गाइड काम कर रहे थे, उन्होंने चेक भी किए हैं। मैं थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन देता हूँ, एक्चुअली मैं अभी असिस्टेंट मैनेजर हूँ एक यूएसए की कंपनीज में, डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट देखता हूँ। सर हम काफ़ी वक्त मैं और मेरे भाई जो थे डिस्कस करते थे कि इस तरह का कोई प्लेटफॉर्म आए और इस तरह की कुछ चीज़ें आएँ जहाँ हम अपने लोगों के लिए कुछ करें, सोशल वेलफेयर, सोशल डेवलपमेंट, इस तरह के कुछ कर पाएँ। तो माशाल्लाह मुझे ये देख के आई एम वेरी हैप्पी, मुझे बहुत खुशी हो रही है ये जो प्लेटफॉर्म आज मैं देख रहा हूँ, भाई के साथ ही बैठा हुआ हूँ और स्पेशली मैंने वक्त निकाला मतलब आप लोगों का एक्सपीरियंस लेने के लिए कि इतने बड़े मेरे सारे बुज़ुर्ग भाइयों का मुझे एक्चुअली जो एक्सपीरियंस मिला यहाँ पर माशाल्लाह बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है। और जो आप बच्चों में मोटिवेशंस, अवेयरनेस, कॉम्पिटिशन्स की जो स्किल्स आप लोग डेवलप कर रहे हैं माशाल्लाह ये बहुत है। मेरे कुछ छोटे से सजेशंस हैं जो मैं शेयर करना चाहूँगा आप लोगों के साथ, इंशाल्लाह अगर आप इसको कोऑपरेट करेंगे तो दैट वुड बी बेनिफिशियल फॉर एज ऑफ नाउ और मे बी इन द फ्यूचर। फर्स्ट ऑफ ऑल आज एक्चुअली जैसे मैंने देखा मैं काफ़ी सारे कॉम्पिटिशन इसमें मैंने देखे थे, आई हैव सीन अगर हम कुछ बच्चों के आईक्यू लेवल को टेस्ट करने के लिए शायद एक हम अगर ऑर्गेनाइज कराएं तो देट वुड बी बेनिफिशियल फॉर द फ्यूचर इन्हांसमेंट ऑफ द चिल्ड्रंस। सो आई थिंक एक हमें आईक्यू लेवल को टेस्ट करने के लिए क्विज का अपेयरेंस करना चाहिए। दूसरी चीज़ है कि एज वी नो दैट एज ऑफ नाउ अगर हम आज अपने बच्चों में इन्वायरमेंट और सोशल डेवलपमेंट्स के लिए अगर अवेयरनेस नहीं देंगे तो शायद मे बी जब वो ग्रो करेंगे तो शायद वो एकदम से डेवलप ना हो पाए। तो आई थिंक कुछ हमें इन्वायरमेंट रिलेटेड और कुछ सोशल वेलफेयर रिलेटेड मैनरेबल्स थिंग्स, एथिक्स थिंग्स पे हमें वेबिनार और सेमिनार ऑर्गेनाइज करने चाहिए इस क्विज के थ्रू। तीसरी चीज़ यह है कि अगर इस एज ए कमेटी इस टीम में अगर मेरी किसी भी तरह से ज़रूरत है एज ए पार्ट ऑफ टेक्निकल इन्हांसमेंट बच्चों के लिए, मैथ कॉम्पिटिशन्स के लिए, साइंस के लिए कोई लेक्चर्स लेने हैं, साइंस पे लेने हैं, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड में लेने हैं, तो मैं बिल्कुल अवेलेबल हूँ और मुझे बहुत ही खुशी है इस प्लेटफॉर्म पे आके और अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। मैं बहुत आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अहमद साहब आपका
मैं आपका नाम भूल गया, एक बार नाम मोहम्मद अहमद। जी जी जी, आपके सजेशन बखूबी नोट कर लेंगे और हमें खुशी है कि आप जो है आप जैसे नौजवान वॉलंटरी अकेडमी के साथ जुड़ेंगे तो इंशाल्लाह हम लोग आगे भी और कामयाबी की तरफ बढ़ेंगे। आपके जितने भी सजेशन हमने बखूबी नोट कर लिए और इसका इंशाल्लाह फर्दर डिस्कस करेंगे। हमारी बहुत सारी मुख्तलिफ कमेटियाँ बनी हुई हैं, हर कमेटी का अलग अलग काम है, तो आप किसी कमेटी में इस पर जुड़ सकते हैं। जी जी, और कोई हजरात? अभी हमारे पास दो मिनट है, मेरे ख्याल में अभी जो है सीनियर लोग बोल चुके हैं, आप प्रोग्राम को वाइंड अप करके यूसुफ साहब को वोट ऑफ थैंक्स के लिए कहें, उसके बाद वीडियो चलवा दीजिए, जो वीडियो रह गए उस पर बहुत डिमांड है, लोगों की वीडियो चल जाए। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। ठीक है, प्रोग्राम के खात्मे की तरफ है हम लोग। मैं दावत देना चाहूँगा जनाब यूसुफ मलिक साहब को, आप जो है डायरेक्टर हैं हरियाली एनजीओ के दिल्ली में, आपका बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, पिछले 25 सालों से आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट फील्ड में काम करते रहे हैं। मैं आपको दावत देना चाहूँगा सर आज के जो प्रोग्राम का, मैं हमारे जितने भी पार्टिसिपेंट्स और मेहमान रहे हैं उन सबके वोट ऑफ थैंक्स के लिए। जनाब यूसुफ मलिक साहब जी, अगर हमारे जो ग्रुप्स हैं दो तीन जो अगर व्हाट्सएप ग्रुप, अगर उनमें भी ये वीडियोस डल जाएं तो अच्छा रहेगा। जी, मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ कि ये वीडियो YouTube पे लाइव चल रही है और अपने चैनल पे अवेलेबल रहेगी, आप लोग कभी भी शेयर कर सकते हैं, कभी भी देख सकते हैं उसको। जी, बहुत शुक्रिया दाई साहब। जनाब यूसुफ मलिक साहब अगर आप मौजूद हैं। सर आपका माइक म्यूट है, सर अनम्यूट कर लीजिए। हरियाली सेंटर फॉर रूरल डेवलपमेंट आपका ये आप प्रोग्राम से जुड़े हुए हैं इस ईमेल आईडी से। जनाब यूसुफ साहब क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? डॉक्टर शहनवाज अहमद, माइक इज हैंड ओवर टू यू। अब आप नहीं, मेरे ख्याल में अभी जो एक वीडियो रह गया था वो चलवा दीजिए दानिश साहब, वो वीडियो जो चला रहे यूसुफ साहब रिजॉइन कर सकते हैं, वो वोट ऑफ थैंक्स इंशाल्लाह पेश करेंगे। ठीक है जी, दानिश साहब एक बार वीडियो आप एक बार पूरा चला दें और नाथ के भी और स्पीच के भी। The youth is very important because they will be our future. Today they might be our partners, tomorrow they will be go on to become leaders. The youth is very important because they will be our future. Today they might be our partners, tomorrow they will be go on to become leaders. They are very enthusiastic and energetic. They have the ability to learn and adapt to the environment. Similarly, they are willing to learn and act in as well to achieve their goals. A youth can bring social reform and improvement in the society. Starting with a famous quote by Gandhiji, you must be the change you want to see in the world. Youth are the true reflection where the society stands and where it would lead to. We as the young and the next generation have the potential to transform the society, touching upon the lives of many around us, creating a bright, flourishing future for many generations to come. The youth who possess the education required to survive rapidly changing world, being politically aware, knowing their rights, are the key to success and need of the hour. Youth are backbone to the nation. They can change the future of the society with their well-being and courageous behavior. They are here to show us that which we have not been willing to look at within ourselves. Unfortunately, today, we find the youth, those who are more interested in other places which are not useful to them as well as nation. They choose to spend their days playing video games and partying all the time. More and more young men of this age group are sitting at home in front of their televisions playing games all the day instead of bettering themselves or going to work.
They have no vision. And if they do not have dreams, they do not have the drive to make any attempt at achieving them. We must get control of this. We must motivate ourselves. We must motivate our youth. We must teach responsibilities and goal settings. जी बहुत बहुत शुक्रिया दानिश साहब. आदम साहब जो हमें फरमाए हैं, मैं गुजारिश करूंगा उनके साथ कि आप जो हैं हमारे प्रेयर को करें. अस्सलाम वालेकुम, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी वालेकुम सलाम. आ रही टेक्निकल प्रॉब्लम या शो नहीं कर रहा. एनीवे बहुत बेहतरीन प्रोग्राम रहा. उन्होंने बहुत अच्छा ये शुरुआत कराई है. और जो आगम साहब है ये बड़ा टेक्निकली काफी साउंड है. और मैं देखता हूँ इनकी चीजें इतनी बेहतरीन ये डिजाइन करते हैं. जो भी सर्टिफिकेट देगा वो भी बड़ा खूबसूरत बनाया वैसे. और अब ये वापस आ गए, इनका बहुत वेलकम है. दिल्ली गवर्नमेंट इन्होंने ज्वाइन किया, हम लोग साथ में मिलकर इंशाल्लाह और काम करेंगे. पहले भी हम लोग कुछ ना कुछ करते रहते थे. आप लोगों ने किया है. और सबसे पहले के जो मुबारकबाद के जो हकदार हैं वो है बच्चे. बच्चों ने जो पार्टिसिपेट किया और इतना अच्छे ढंग से इन्होंने किया, जो वीडियो तो भी बेहतरीन प्यारी सी वीडियो है. और बहुत ही जो विनर हैं और जो विनर नहीं भी हैं, रनर है जो भी रहे, सिर्फ पार्टिसिपेंट जो हैं बच्चे, उनको बहुत बहुत मुबारक हो. और मैं उनसे यही कहूँगा कि भाई आगे भी आप इस तरह से पार्टिसिपेट करते रहें. और भी बहुत सारे इवेंट होंगे, उसमें आप शामिल होंगे तो बहुत अच्छा रहेगा. बेहतरीन शुरुआत है ये. तो इसके साथ साथ जो हमारे सीनियर्स इस प्रोग्राम में थे, खास तौर से हमारे मोहम्मद साहब गिलानी साहब जो मौलाना साहब हैं, उनका मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ. इसके साथ साथ हमारे नसीम भाई जो हमारे गार्जियन भी हैं, हम लोग डेली मिलकर बहुत एक ज़माने से काम कर रहे हैं. और मदद फाउंडेशन ट्रस्ट जो है उसके वो चेयरमैन हैं, और उन्होंने इसमें काफ़ी सपोर्ट किया और उनका दिल बहुत अच्छा है. और इस तरह के वो आगे बढ़ कर इस तरह काम करना चाहते हैं, कुछ ना कुछ काम में लगे रहते हैं. तो नसीम भाई का बहुत बहुत शुक्रिया. इसके साथ में मोहम्मद असलम साहब जो भी शायद नहीं आ पाए थे, PCS ऑफिसर सेलटेक्स में रह चुके हैं, कमिश्नर रिटायर्ड हैं, बिरतरपुर में रहते हैं, शायद अभी नहीं थे, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया. और हमारे बीच में जो है मलिक मज़ार सुल्तान साहब जो जज साहब हैं, मेरी मुलाकात है उनसे. तो ऐसे लोग भी इसमें शामिल हुए, इतने हाई पोस्ट पर हैं और इसमें टाइम दे रहे हैं, तो ये बेहद खुशी की बात है. तो उनका बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ उनका. और हमारे अहमद सलमान साहब जो जर्नलिस्ट हैं, हमारे कौम में जर्नलिस्ट भी काफ़ी हैं, तो अहमद सलमान साहब का बहुत बहुत शुक्रिया. और असद साहब जो मेरे एक तरह से उस्ताद हैं, और अभी वो पहले SDM रह चुके हैं, अब रिटायर हैं, हमारे पड़ोस के गाँव से भी हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया. इसके साथ साथ मोहम्मद हसन रजा साहब जो इस्लामिक स्कॉलर हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया. मोहम्मद असलम साहब जो नरेगा में कोऑर्डिनेटर हैं, और मैं असलम साहब को बताना चाह रहा हूँ, हरियाली जो है वो नेशनल लेवल मॉनिटर है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट में, तो हम लोग नरेगा का काफ़ी काम करते हैं. तो और दूसरे आपसे तो हमारे फ्रेंड के आप साले भी, तो आपसे तो हमारी बहुत करीबी मामला है. तो इंशाल्लाह मैं आपसे और नरेगा के बारे में बातचीत करेंगे. आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत बढ़ चढ़ कर इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया है, और आपने क्वेश्चन भी डिज़ाइन किया है, उसका भी बहुत बहुत शुक्रिया सर्वे करने के लिए. यानी आपके अंदर एक जज्बा मुझे दिखता है काम करने का, ये बहुत ही अच्छी बात है. और इसके अलावा जो है हमारे ताबिश मलिक साहब हैं जो स्कॉलर हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया. मोहम्मद असद साहब हमारे पड़ोसी जामिया मिलिया में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, तो इन ये भी मैं देखता हूँ कि शाहनवाज साहब के भी साथ में, ये PhD में साथ में थे, तो बहुत बहुत शुक्रिया असद साहब का. शाहनवाज साहब फिजियोथेरेपिस्ट हैं, हमारे इलाके में ही शाहीनबाग में ही रहते हैं, अब तो नोएडा चले गए हैं. और मोहम्मद जीशान साहब जो हैं PCS ऑफिसर हैं, GST देखते हैं, बड़ा अहम जिम्मेदारी है, और ये भी इसमें इस बार शामिल हुए, पहले नहीं हो पाए थे, लेकिन मैंने फर्स्ट टाइम इनको देखा. अच्छा हमारे इमरान भाई, ये तो राई कहीं का नाम आ जाए ना,
तो ये तो हमेशा सबसे आगे रहते हैं हमारे इमरान भाई कि भाई किसी न किसी तरह कुछ ना कुछ होना चाहिए। तो इमरान भाई का बहुत बहुत शुक्रिया, और सारे लोग जितने बच्चे जितने एकेडमी के जितने भी मेंबर्स हैं सारे लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, और इंशाल्लाह इस तरह के और भी इवेंट होते रहेंगे। मेरा एक छोटा सा इसमें ये है कि हम लोगों को कोई स्पोर्ट्स के ऊपर भी कुछ ना कुछ ध्यान देना चाहिए, अगर स्पोर्ट्स भी इसमें हम शामिल कर लें किसी तरह से। अभी तो ऑनलाइन स्पोर्ट्स हो नहीं सकता, लेकिन थोड़ा हालात नॉर्मल हो जाए तो स्पोर्ट्स को भी फोकस करेंगे बहुत अच्छा रहेगा। जो एजुकेशन हेल्थ इन सारे सेक्टर को तो हम ले रहे हैं, लेकिन स्पोर्ट्स का भी थोड़ा ख्याल रखेंगे उसके ऊपर। गाँव गाँव में अगर कुछ स्पोर्ट्स अकेडमी या कुछ तरह हम लोग कायम कर लें तो बेहतर रहेगा। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया यूसुफ साहब आपका, इंशाल्लाह मैं दिल्ली में आ गया हूँ तो साथ में मिलकर काम करेंगे। आपसे बहुत सारी गुफ्तगू करनी है, और आपको बता दूं कि ओखला और जो है अम्बेडकर नगर कॉन्स्टिट्यूएंसी मुझे अलॉट की गई है स्पीकर की तरफ से, दिल्ली स्पीकर की तरफ से, तो इंशाल्लाह जो है आपके एरिया में। जी शुक्रिया। जी जी हमारे अर्शद साहब भी जुड़े हैं हमारे साथ। अर्शद साहब आप थोड़ा लेट से आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप भी प्रोग्राम में शामिल हुए। अर्शद मलिक साहब और भी हजरात जो भी देरी से शामिल हुए आप सब लोग का शुक्रिया। जी कोई सब कुछ कहना चाह रहे थे? असलम भाई कुछ कहना चाह रहे थे? जी जी तो नहीं, यूसुफ सर को तो बहुत मुबारकबाद कि आप उनकी तरफ चले गए, लेकिन आप हमारे यहाँ से बगैर मुलाकात के चले गए, इसका दुख है। सर मैं अभी आपके यहाँ आया नहीं, मेरा बहुत सारा सामान वहाँ देहरादून में रखा है, इंशाल्लाह किसी वीकेंड आऊंगा तो जरूर आपसे मुलाकात करूंगा। नहीं नहीं सामान का फिक्र मत करें, सामान मैं इस्तेमाल कर लूंगा, आप फिक्र मत करें। जी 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 हम प्रोग्राम के प्रधान की तरफ है इंशाल्लाह। जी यूसुफ साहब कुछ कह रहे हैं? एक नाम मैं देख कर रहा हूँ जिनका बहुत इन्वॉल्वमेंट ज्यादा है, डॉक्टर रेहान साहब जो सऊदी अरब में है, मैंने देखा उनका बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट है और बहुत कोशिश कर रहा है, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके अलावा कोई भी मुझे उससे मिस हो गया हो, मुझे उसका नाम याद ना रहा हो, और जिन्होंने पार्टिसिपेट किया इसमें प्रोग्राम रिहान साहब के बारे में बताना चाह रहा हूँ कि हालांकि मुझे ऐसे कंपटीशन का होस्ट बनाया गया था, मैं इसमें बहुत कुछ कर नहीं पाया, इतनी सारी एंट्रीज आई थी, रिहान साहब ने दिनों रात लग करके हर एक बच्चे का बहुत माइन्यूटली देखा है, एक एक नंबर उसका देखा है, बहुत अच्छे से उन्होंने वो किया, और साथ में स्पीच कंपटीशन का भी आपने किया, तो रिहान साहब आपका तो मतलब शुक्रिया हम अदा ही नहीं कर पाएंगे, आप जिस तरह से अपना ताउन दे रहे हैं। मैं एक बार फिर से ऐसे कंपटीशन का रिजल्ट शो करना चाहूँगा, ये बच्चे कुछ कह रहे हैं कि एक बार ऐसे कंपटीशन का रिजल्ट शो कर दें, इंशाल्लाह इसके बाद प्रोग्राम एंड करते हैं, और असर का भी वक्त मेरे ख्याल से हो गया है। मैं एक बार ये शो करना चाहूँगा, ये एसएम, हाँ जी मैं एक बार रिजल्ट दिखाना चाह रहा था ऐसे कंपटीशन का, मेरी स्क्रीन शो हो रही है, देख पा रहे हैं? जी देख पा रहे हैं, आ रही है। जी जूनियर ग्रुप में फर्स्ट प्राइज जीता है समरा मलिक ने, जो कि सिरौली कला किचा उधम सिंह नगर से हैं। सेकंड प्राइज जीता है आरजू फातिमा ग्रेट फिफ्थ सरैनी पुरबनिया। स्क्रीन शो हो रही है? नहीं सर शो हो रही है, उनके उनके नेटवर्क में कोई प्रॉब्लम है शायद। थर्ड प्राइज विक्रम मलिक ने जीता है, जो रेपरा गनीमत से हैं जूनियर ग्रुप में। सीनियर ग्रुप में फर्स्ट प्राइज जीता है मोहम्मद हिलाल मलिक ने, 10th के स्टूडेंट हैं, सिविल लाइंस पीलीभीत में रहते हैं। सेकंड प्राइज मोहम्मद मुस्तफा, आवाज इको कर रही है, और थर्ड प्राइज ग्रुप में आसिफा मलिक रायपुरा गनीमत